it's real. माड़ी भी उसको मैं साफ करना है मूवी माड़ी बन चाहिए साफ ना कर रहा है। आपको दिखा रही हूँ आज स्नो स्टॉर्म आया और ये देखिए ये है ये स्नो कितनी ज़्यादा तकरीबन 2 फुट है और स्नो में सब कुछ भरा हुआ है। देखें ड्राइविंग कोई नहीं हो रही है। सुबह सुबह उठ के लोग सफाई कर रहे हैं। मैं खुद सफाई करने के निकली थी, ये स्नो साफ कर रही थी। वो देखें जिसके पास मशीन है उसके लिए तो इजी है, बस कुछ मेरी तरह हाथों से भी कर रहे हैं। पर ज़्यादातर लोग मशीन से नहीं करते क्योंकि वो इतना ज़्यादा हेल्पफुल नहीं होती, क्योंकि थोड़ी थोड़ी वो उठा के फेंकती है, बस ज़्यादातर ख़राब भी हो जाती है। मैंने एक दफ़ा रखी थी, 2-3 दिन भी उसको यूज़ नहीं कर पाए। वो पता नहीं उसमें स्नो स्टक होती है क्या होता है। ये देखें जी ये है दरख्त जिसके ऊपर पड़ी हुई है स्नो, ये आप देख सकते हैं। इतने मज़े की लग रही है, बस सफाई करना मुश्किल है क्योंकि बहुत ज़्यादा हो जाए तो साफ़ नहीं होती। ये देखें जैसे आप देख रहे होंगे ये सारा जो वाइट वाइट लग अच्छा रहा है क्योंकि स्नो ज़्यादा पड़ी हुई है। तो इसके अलावा ये है कि इस सारी को अब रास्ते से हटाना पड़ेगा। ये देखें हर तरफ लोग सफाई कर रहे हैं, पर ठंड भी हो रही है। ठंड इतनी नहीं हो रही है, ठंड हो रही है पर इतनी नहीं हो रही। इसे आप कह रहे हैं कि हल्की फुल्की ठंड हो रही है, पर बहुत अच्छा व्यू लग रहा है। ये देखें लोग सुबह होने से पहले पहले ही साफ़ कर देते हैं। उसकी रीज़न ये कि अगर आपकी प्रॉपर्टी के बाहर कोई गिरता है तो वो आपको सू करेगा, वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ये देखिए ये सारा रास्ते साफ़ हो गए, रास्ते मतलब साइड वॉक थोड़े सफाई हो गई। ये देखिए हाथ ठंडे हो रहे हैं, मुँह भी नहीं बन रही, ऐसी थोड़ी सी बनाई है। मैंने कहा आप लोगों को शेयर करती हूँ कि आज हमारा वेदर कैसा है और इसके साथ साथ क्या कुछ हो रहा है। और देख लें जिन्होंने डॉग वगैरह रखे हुए हैं, जितना मर्ज़ी वेदर बैड हो उनको वॉक करवानी है, उनको बाहर लेके जाना। ये बंदा आ रहा है, इसने डॉग रखा हुआ है, उसकी वॉक के लिए निकला है। मैं तो स्नो साफ कर रही थी, तो ये तो डॉग को वॉक करवा तो मैं वापस चलती हूँ। हो गया मेरे ख्याल से। वो देखेंगे हो रही है सफाई। ठंड लग रही है, जहाँ पाँव रखो लगता है ये रुई पे या काटन पे पाँव रखा।